आजकल खुश रहने का बड़ा मन करता है। पहले पता नहीं था कि खुशियाँ भी चुन सकते हैं। मैंने अपनी खुशियाँ खुद चुनी हैं। अचानक से लगता है कि वो क्या कहते हैं, मेरे अंदर बहुत एजेंसी आ गई है। बात सिर्फ आत्मविश्वास की नहीं है, वो जज्बा भी आ गया है कि हम अपना सच दूसरों के सामने रख सकते हैं। लड़ने से डर नहीं लगता। पर ये समझ में आ गया है कि सहनशीलता से भी हम अपने हक के लिए खड़े हो सकते हैं। प्यार से अपने दिल की बात जाहिर करेंगे तो वो न सिर्फ हमारी बात मानेंगे बल्कि हमारे साथ खड़े भी होंगे और खड़े हो भी रहे हैं। एम्पावरमेंट सिर्फ पैसे कमाना नहीं है, आत्मनिर्भरता है। दूसरों की मदद करना है। खुद में इतना सिक्योर होना है कि कोई चाहे कुछ भी बोले पर तुम्हारी हिम्मत ना टूटे। और मैं एम्पावर्ड हूँ, आज़ाद हूँ अपने अंदर के छिपे डर से, समाज के डर से। अब आगे बढ़ने से डर नहीं लगता, बल्कि मज़ा आता है। इट्स फन टू ब्रेक स्टीरियोटाइप्स। और हम एक तो नहीं है ना। जो प्रोत्साहन हमें मिला है वो हजारों को भी मिला है। हजारों की दुनिया बदल रही है। अब हमें कोई रोक नहीं सकता, कोई हरा नहीं सकता। बेसिकली अब हम सॉलिड हो गए।